सो हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू बैक यूट्यूब चैनल। सो एवरीबॉडी, आज मैं अपना न्यू ट्रैक्टर दिखाने जा रहा हूँ। तो चलिए दिखते हैं मेरा न्यू ट्रैक्टर। सो हाय, स्टॉप कर दे। तो ये मेरा न्यू ट्रैक्टर। सो एवरीबॉडी, स्वराज, दिस इज स्वराज 724। सो एवरीबॉडी, ये भी खुल नहीं रहा, बट खोलने की ये है, आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं पूरा। सो एवरीबॉडी, यहाँ पे ये सब इसका इंजन वगैरह आप देख सकते हैं, सब कुछ। इसके टायर की जो बात करें तो कौन से कृषक सुपर एंड देख सकते हैं, इसको मैं पूरा दिखा सकता हूँ। आप देख सकते हैं पूरा। सो एवरीबॉडी, अब मैं इसके एवरीबॉडी, आप देख सकते हैं इस जगह से मैंने लिया है गुजरात। सो आप स्पीड मीटर देख सकते हैं इसका। ये अभी न्यू ही है यार, इतने उसकी जो है वो इतना ही चला है। आप देख सकते हैं स्वराज। यहाँ पे आप देख सकते हैं भाई लोग, मैं आपको यहाँ से दिखाऊंगा। ये स्वराज का है पूरा, ये मेरे न्यू ट्रैक्टर। आप देख सकते हैं मेरे को भी है गाइस। दिस इज माय लिटिल ब्रदर अंकित। यहाँ पे बैठ जाओ। अरे भाई, वहाँ पे लाइट है भाई सा। इसका गियर है आगे पीछे का। ये क्लच है उसका, यह उसका रिवर्स यानी कि लीवर। और ये ब्रेक लगता है। मेरे को इतना सारा ट्रैक्टर का जो है एक्सपीरियंस नहीं है। सो अभी इसका शीशा जैसा था वैसा ही हम कर देंगे। आप देख सकते हैं स्वराज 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 स्वराज। कैसा है अंकित? बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है भाई। और इसका सर्विस निर्देशन भी है, वो मैं अभी आपको नहीं बता सकता, क्योंकि आप देख सकते हैं इसका जो पूरा है वो आप देख सकते हैं। दिस इज माय न्यू ट्रैक्टर। अब हम आपको शीशे में ही दिखेंगे। ओ इधर आ जा। दिस इज न्यू ट्रैक्टर स्वराज 724। कितना? 24 भाई। सो एवरीबॉडी, घर पे भी सो रहे हैं, इसलिए हम वीडियो बना पा रहे हैं, वरना बना भी नहीं पा रहे हैं। चलो, तो आज के लिए बस बाय एवरीबॉडी। इतना ही। बाय एवरीबॉडी, बाय।